दो। वो सात। इन वीडियो में व्हाट्सएप भेजिए, ठीक है, करूँगा एडिट आज। सेट दे दियो इधर भाई। नोट इंस्टाग्राम पे जी नोट भेजो आपको पढ़ने के लिए भाई। ये बनी आप सीधे पर पेज पर बोल दे हेलो दुकान पे हां क्यों देखना किससे देनी है? तो सात। क्या हुआ गुस्सा में तेरे से? वो कुछ फंस रहा है यार, झूठ बोला तो क्या करेगा? अच्छा दुकान वाला फोन दीजिए, कोई किसके पास है?